दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो फिर आज मैं अपना वादा पूरा करने जा रहा हूँ, ठीक है। मैंने एक वीडियो में अपने व्यूवर से वादा किया था कि मैं किला ड्राइवर जाकर स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। अभी जो है हम किला ड्राइवर जा रहे हैं, मेरे दो कज़न है और मैं हूँ, ठीक है। और यहाँ पर ना वो जो रास्ता है सीधा जाता है, लेकिन हम शॉर्टकट जाएंगे इधर से। अभी देखते हैं कि इधर से हम क्या पहुँचेंगे, क्या रास्ता अच्छा रास्ता कौन सा है जो शॉर्टकट, ठीक है। अभी आपको बाद में बताएंगे पहुँचेंगे किला ड्राइवर। कल को आएगी आपके वीडियो एक बहुत मज़ेदार, ठीक है। आज भी बहुत ज़्यादा वीडियो मज़ेदार आएंगी, 2-4, ठीक है। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी रख लीजिएगा ताकि वीडियो जीप रैली के हवाले से हर हवाले से आपको पहुंचती रहे।